Hello, dear learners. This is the day 38 of our English speaking course. And today we'll be learning the sentences of negation, consent, and sadness. So let's start. Negation. मैं आपका कहना नहीं मान सका. I can't accept what you say. मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता. I know nothing in this connection. I don't know about this thing. ऐसी शरारत फिर ना करना. Don't do such mischief again. ऐसा नहीं है. It is not like that. Or it is not so. उसे छुट्टी नहीं मिल सकी. He could not manage to get leave. मुझे कोई शिकायत नहीं. I have no complaints. I don't have any complaint. ऐसा नहीं हो सकता. इट्स नॉट पॉसिबल और इट कांट बी डन और इट कांट बी शो. नहीं, मैं नहीं जा सका. नो, आई कुड नॉट गो. मैं नहीं जानता. आई डोंट नो. मुझे कुछ नहीं चाहिए. आई डोंट वांट एनीथिंग. नथिंग, कुछ नहीं. हाउ कैन आई डू दिस. यह मैं कैसे कर सकता हूं. आई कांट डू दिस. मुझे यह काम मुझसे यह काम नहीं होगा. I don't agree और I don't believe. मैं नहीं मानता और मैं नहीं और या मैं नहीं विश्वास करता. This is not true. यह सच नहीं है. You should not allow this. तुम्हें इस बात की इजाजत नहीं देनी चाहिए. Don't find fault with others और don't criticize others. दूसरों की आलोचना ना करो. Don't be praise of your riches और don't be praise of your money. अपने धन का घमंड ना कर. डोंट चीट एनीबॉडी. किसी को धोखा ना दो. डोंट वॉक ऑन द टॉल ग्रास. लंबी घास पर मत चलो. डोंट बी स्टूबर्न या स्टर्बर. स्टर्बर स्टर्बर जीती स्टर्बर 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 जीती मत बनो. स्टर्बर ओके. मैं इसे खरीद नहीं सकता. सॉरी आई कांट बाई और आई कांट अफोर्ड इट. सॉरी आई डोंट हैव एनी चेंज. मेरे पास रोजगारी नहीं है. मेरे पास चेंज नहीं है. आई डोंट नो हाउ टू सिंग. मैं गाना नहीं जानता. आई डोंट बी एंग्री. डोंट लूज योर टेम्पर. गुस्सा मत करो. डोंट बी रूड टू एनीबॉडी और डोंट स्पीक हार्शली विद एनीबॉडी. किसी आदमी के साथ रुखा मत बोलो. वर्ड ऑफ कंसेंट. As you like, जैसी आपकी मर्जी. As you please, आपका कहना ठीक है. You are right. I have no objection. I don't have any objection. मुझे कोई एतराज नहीं है. It does not matter. कोई हर्ज नहीं है. It will be show. ऐसा ही होगा. I agree with you. मैं आपसे सहमत हूँ. I am with you. मैं आपके साथ हूँ. हाँ, यह सच है. Yes, it's true. I will follow your advice. मैं आपकी सलाह के मुताबिक काम करूंगा. I accept your invitation. मैं आपका निमंत्रण स्वीकार करता हूँ. I give my consent to this. मैं इसके लिए अपनी स्वीकृति देता हूँ. Do as your father says. अपने पिता का कहा करो. अपने पिता का कहना मानो. I am trying to impose my will on you. मैं आपके ऊपर जबरदस्ती अपनी मर्जी लाने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू इम्पोज माई विल ऑन यू. यू डोंट सीम टू एग्री विथ मी. तुम मेरे साथ सहमत नहीं लग. सैडनेस. एक्सक्यूज मी. फॉरगिव मी. पार्डन मी. क्षमा करे. माफ करे. आई एम सॉरी यू हैड टू सफर बिकॉज ऑफ मी. खेद है मेरी वजह से आपको कष्ट हुआ. आई एम वेरी सॉरी टू हियर दिस. मुझे यह सुनकर बड़ा दुख हुआ. माई सिंपैथीज आर विथ यू. मेरी सहानुभूति आपके साथ है. सो दैट्स ऑल फॉर द डे.